क्लिनिकल साइंस इंटरनल मेडिसिन अलोंग बेसिक साइंस कार्डियोवास्कुलर सिस्टम स्टार्ट कर चुके हैं। इसमें हमने जो स्टार्ट किया हुआ है आपके पास रिसेंटली हमने डिस्कस किया था जेवीपी के आपने काफ़ी सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया, उसके कर्व को डिस्कस किया, उसमें जो एमसीक्यूज को डिस्कस किया। आज जो हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और आप लोगों को हॉस्पिटल में जो इसके पेशेंट्स भी चेक करने को मिलेंगे, वो आपके पास है हार्ट मर्मर्स। हमने नॉर्मल हार्ट साउंड्स की बात की, जिसमें आपने स्नैप की बात कर ली थी, क्लिक की बात कर ली थी, पेरिकार्डियल नोक की बात कर ली, पेरिकार्डियल रब की बात कर ली। फिर मैंने ये भी कहा था कि लास्ट में हम इसके नॉर्मल हार्ट साउंड में बात करेंगे हार्ट मर्मर्स की। तो आप लोग हेडिंग दें जी हार्ट मर्मर्स। तो हेडिंग दें यहाँ पे हार्ट मर्मर, हार्ट मर्मर्स। अगर हार्ट मर्मर्स की बात करते हैं तो बेसिकली सबसे पहले तो आप अच्छा इसको पॉइंट टू पॉइंट बिल्कुल लेके चलेंगे, ठीक हो गया। तो सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए कि जनाबे आपके पास, हाँ जी, तो व्हाट इज मीन्ड बाय हार्ट मर्मर्स। अब हार्ट मर्मर का जो मतलब है वो क्या, तो लिखिए अब नॉर्मल हार्ट साउंड, अब नॉर्मल हार्ट साउंड, इसको आप लोग क्या कहते हैं जी, हार्ट मर्मर कहते हैं। तो ये आपको पॉइंट जो है ना इसमें से पता होना चाहिए। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पे आप ये देखेंगे, इस चीज को हमने क्लियर करना है तो यार ऐसे कौन कौन से मैकेनिज्म है जिनसे आपके पास ये नॉर्मल साउंड्स आप प्रोड्यूस होते हैं, ठीक हो गया जी। तो इन मैकेनिज्म को हम देखेंगे। तो यहाँ पे लिखे नंबर 2 पे आपके पास जो पॉइंट है, नंबर 2 पे जो पॉइंट आप लोगों ने डिस्कस करना है, देखिए मैकेनिज्म ऑफ मर्मर प्रोडक्शन। mechanism of murmur प्रोडक्शन। मर्मर प्रोडक्शन के लिए जो आपके पास मैकेनिज्म है वो कौन कौन से, इसमें 2 से 3 मैकेनिज्म की हम बात करेंगे। और सबसे पहले तो आप लोग लिखे नंबर 1 एनाटॉमी अब नॉर्मल होगी, हार्ट की जो एनाटॉमी है लिखे नंबर 1 मैकेनिज्म, नंबर 1 लिखे एनाटॉमी, एनाटॉमी एनाटॉमी अब नॉर्मल, एनाटॉमी अब नॉर्मल एंड फ्लो ऑफ या फंक्शनल, फंक्शन इसका जो है नॉर्मल एंड फंक्शन नॉर्मल। भाई मतलब क्या है, फॉर एग्जांपल इसकी एग्जांपल कुछ यूं है कि आपके पास ये छोटा सा सिंपल 4 चैम्बर ह्यूमन हार्ट है, ठीक है, और यहाँ पे लेट्स सपोज कर लें तो मैं ये कहता हूं कि यहाँ पे आपके पास जो है ना वॉल है जिसका नाम माइट्रा वॉल है। अब माइट्रा वॉल की जो एनाटॉमी है ना वो थोड़ी सी अबनॉर्मल है, मे बी इसमें कोई माइट्रा रिगर्जिटेशन है, मे बी इसमें माइट्रा स्टेनोसिस है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी एनाटॉमी जो है ना वो अबनॉर्मल है, ठीक हो गया, लेकिन ये ऊपर से नीचे इससे ब्लड जो है ना लेफ्ट वेंट्रिकल में आ रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है, ठीक है। फंक्शन इसका नॉर्मल है, एनाटॉमी क्या है अब नॉर्मल है। अब जब एनाटॉमी अब नॉर्मल होगी, फंक्शन नॉर्मल होगी, तो ऐसी कौन कौन सी आपके पास लीजन्स हो सकते हैं जिनमें ये सिनेरियो आप लोग पढ़ेंगे, जिनमें एनाटॉमी का मसला होगा और फंक्शन का आपके पास जनाबली क्या होगी, नॉर्मल होगी। तो आप लोग लिखे लें, हाँ जी, इसमें लिखें जी ऑल स्टेनोटिक लीजन्स, लिखें ऑल स्टेनोटिक, ऑल स्टेनोटिक लीजन्स। अब जितनी भी आपके पास स्टेनोटिक लीजन्स हैं उनकी हम बात करेंगे। अच्छा जी, यहां पे लिखे नंबर 1 आपके पास सच एज, हाँ जी, सच एज आपके पास, हाँ जी, टीवी, भाई ट्राइकस्पिड वॉल स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड वॉल की स्टेनोसिस। हाँ जी, यहाँ पे आप लोग लिखे पल्मोनरी वॉल की स्टेनोसिस, यहाँ पे आप लोग लिखे माइट्रल वॉल की स्टेनोसिस, और यहाँ पे आप लोग लिखे एओर्टिक वॉल की स्टेनोसिस। और फिर लास्ट पे याद रखिएगा एक ऐसी कंडीशन है जिसमें वो है स्टेनोटिक, वो वॉल तो नहीं है
वो वॉल तो नहीं है, लेकिन उसमें क्या हो सकती है, स्टेनोसिस हो सकती है। वो आपके पास क्या है, हुक्म। हाँ जी, कंडीशन कौन सी है, हुक्म। तो ये आपने पॉइंट याद रखनी है, हुक्म, हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। ठीक हो गया जी। तो ये आप लोगों ने पॉइंट इसके याद रखने। अच्छा, अब इन सब कंडीशंस में ना हम इनमें देखेंगे कि कौन कौन सा मर्मर्स आपके पास प्रोड्यूस होता है। इन सब में अबनॉर्मल एनाटॉमी होगी। वॉल की क्या हुई पड़ी है, स्टेनोसिस। वॉल की क्या हुई पड़ी है, स्टेनोसिस। वॉल में थोड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन फंक्शन वहां पे कर है। ठीक हो गया, नॉर्मल फंक्शन यहां से जा रहा है। ठीक हो गया। तो ये आप लोग कंडीशन की बात करेंगे। अब एक साइड पे ना, एक साइड पे आप लोग लिखे टाइप्स ऑफ मर्मर। सर ये सारे कंडीशंस होंगे हार्ट मर्मर में जी, ये सारे कंडीशंस होंगे, ये ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस और जी मर्मर्स में, हार्ट मर्मर्स में हम इन सब के मतलब के ज्यादा ज्यादा मर्मर्स देखेंगे, किसमें किस तरह की आवाज आती है। ठीक हो गया। तो अब लिखे, एक नोट लिखे हैं, एक नोट साइड पे लिखे आप लोग छोटा सा, टाइप्स ऑफ मर्मर, टाइप्स ऑफ मर्मर। वैसे तो मर्मर्स कैन बी सिस्टोलिक, मर्मर्स कैन बी डायसिस्टोलिक, ऐसे ही है ना। मर्मर्स कैन बी सिस्टोलिक, मर्मर कैन बी डायसिस्टोलिक ऑन द बेस ऑफ कार्डियक साइकिल। ठीक है। तो ये आप लोगों ने पॉइंट याद रखना है। लेकिन 3 टाइप्स ऑफ सिस्टोलिक मर्मर, 3 टाइप्स ऑफ सिस्टोलिक सिस्टोलिक मर्मर। अच्छा, ये मैं अभी से इसलिए बता रहा हूं कि आगे जब मैं आपको करवाऊं तो आप लोगों को ये चीजें पता होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा जी, अब यहाँ पे लिखे कौन कौन सी मर्मर्स की इसकी 3 टाइप्स हैं। नंबर 1 जनाब अली, हाँ जी, पैन सिस्टोलिक या हालो सिस्टोलिक मर्मर। देखें, पैन सिस्टोलिक, पैन सिस्टोलिक, और या फिर आपके पैन का दूसरा नाम क्या है, हालो सिस्टोलिक मर्मर। ये भी आप लोग डिस्कस करेंगे। फिर आपके पास यहाँ पे जनाब अली इजेक्शन सिस्टोलिक या मिड सिस्टोलिक मर्मर। इजेक्शन इजेक्शन सिस्टोलिक, इजेक्शन सिस्टोलिक, इजेक्शन सिस्टोलिक का दूसरा नाम क्या है, मिड सिस्टोलिक। इसका जो सेकंड नेम है मिड सिस्टोलिक, सिस्टोलिक मर्मर। इसका जो तीसरा नाम है उसकी बात कर लेते हैं जी। लिखें कि आपके पास जनाब लेट सिस्टोलिक मर्मर, लेट सिस्टोलिक मर्मर। तो ये 3, हाँ जी। तो अगर आपसे कोई पूछे आज के बाद के सिस्टोलिक मर्मर की कितनी टाइप्स हैं, तो कितनी टाइप्स हो गई, फिर 3 टाइप्स हैं। तो ये आपने पॉइंट याद रखना है। फिर अब लिखें नंबर जनाब अली 2 पे, एक तो आपने लिखा 3 टाइप्स किसकी, सिस्टोलिक की। अब लिखें नंबर 2 पे टाइप्स ऑफ, हाँ जी, डायसिस्टोलिक मर्मर। तो लिखें 2 टाइप्स ऑफ डायसिस्टोलिक मर्मर। सिर्फ 2 तरह के आपके पास डायसिस्टोलिक मर्मर्स हैं। और इसके लिए जो आपने निमोनिक याद रखना है वो आप लिख लें, निमोनिक। निमोनिक आपके पास क्या है, एमएस डोनी, ए और डी एस। एमएस डोनी जो है ना, इंडिया का मतलब कि एक डोनी, हाँ जी, ठीक है। डोनी का नाम याद रखे, उसको क्या हुआ, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। भाई एमएस डोनी को क्या हुआ, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। मतलब क्या कि माइट्रल स्टेनोसिस से आपके पास क्या आएगा, डायसिस्टोलिक मर्मर आएगा। एक्यूट रिगर्जिटेशन से आपको क्या आएगा, डायसिस्टोलिक मर्मर आएगा। मेरी बात समझ गए आप लोग। तो एमएस डोनी में लिखे आप लोग अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर नंबर 1। इसको कभी कभार लिखते हैं अर्ली डायसिस्टोलिक, डायसिस्टोलिक मर्मर। ठीक है। अच्छा, पता है मर्मर्स को थोड़ा मुश्किल समझा जाता है, लेकिन इंशाल्लाह हम इसको सिंपलीफाई करेंगे। अच्छा, फिर आपके पास जनाब अली, हाँ जी, लेट डायसिस्टोलिक मर्मर। एक क्या है, अर्ली, एक आपके पास क्या है, लेट डायसिस्टोलिक मर्मर है। और मर्मर का मतलब क्या है, अबनॉर्मल हार्ट साउंड। ठीक है। तो भाई अब हमें ये चीज देखनी होगी कि अर्ली किस में आता है और लेट किस में आता है। ये चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। ठीक होगा जी। अब लिखिए 2 टाइप्स ऑफ, हाँ जी, सॉरी,
इसमें लेट नहीं है। इसमें आप लोग लिखे अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर और मिड डायसिस्टोलिक मर्मर। कौन सा? मिड डायसिस्टोलिक मर्मर, ठीक है। तो ये आपने 2 पॉइंट इसके याद रखने। अच्छा, फिर बात आ जाती है जी जनाब अली, एक आपके पास एक्स्ट्रा मर्मर है, उसका नाम लिखे मर्मर ऑफ पीडीए। लिखे जी मर्मर ऑफ, नंबर 3 पे लिखे, नंबर 3 पे लिखे पीडीए, पीडीए मर्मर। भाई अब मुझे ये बताएं, पीडीए आप लोग पढ़ चुके हैं, पीडीए के साथ हिस्ट्री किस चीज की होती थी? रूबेला वायरस की। प्लीज, पीडीए के साथ हिस्ट्री किसकी थी? रूबेला वायरस की। Yes, और sir. पीडीए में मर्मर कौन सा था, बताएं ना मुझे। पीडीए के अंदर जो मर्मर था वो था कॉन्टिन्यूअस मर्मर, या फिर आपके पास मर्मर कौन सा था? मशीन लाइक मर्मर। तो भाई ये मैंने बार बार आपको बताया भी था कि एमसीक्यूज आता है इस पे। तो कॉन्टिन्यूअस मर्मर, कॉन्टिन्यूअस मर्मर, ठीक हो गया। और यहाँ पे इसी का कंटिन्यूअस मर्मर लाइक मशीन, ऐसे ही है ना भाई? आप लोगों ने ये बात की थी। यस सर। तो आप लोगों को ये पॉइंट क्लियर। तो मर्मर कितनी तरह के? पहले तो मुझे ये बताए ना, मर्मर आपके पास 3 तरह के हैं। सिस्टोलिक मर्मर है, डायसिस्टोलिक मर्मर है, या फिर आपके पास क्या? मशीन लाइक मर्मर। 3 ही तरह के मर्मर हो गए, ठीक। यहाँ पे ये 3 आपके पास चीजें क्लियर। अब बात कर लेते हैं जी आगे। अब कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। जब आप लोग फॉर एग्जांपल एग्जाम में बैठे हैं, ये पेशेंट आया आपके पास, ठीक है, तो आप लोग उसको चेक कर रहे हैं, ठीक है। अब चेक कर रहे हैं, एक तो चीज ये है ना, आपका क्वेश्चन होगा कि ये जो कंडीशंस है, ये जो आपके पास कंडीशन है, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस है, पल्मोनरी स्टेनोसिस है, माइट्रस स्टेनोसिस है, अब आपसे ये क्वेश्चन होगा कि यार ये मर्मर प्रोड्यूस कब होगा? हाँ जी, मुझे ये बताएं। वैसे कॉमनली मेरा आपसे क्वेश्चन है डॉक्टर सामा, मैं आपसे ये क्वेश्चन करता हूं कि यार ये माइट्रल वाला, ठीक है, अब इस माइट्रल, अगर मैं कहता हूं एक बंदे को जनाब अली माइट्रस स्टेनोसिस है, तो माइट्रस स्टेनोसिस में मर्मर कब प्रोड्यूस होगा? जब यहां से कब प्रोड्यूस होगा? जब यहां से ब्लड पास करेगा। यही कॉमन है ना, ये हमारे पास आ गया। अच्छा, जब यहाँ से ब्लड पास होगा उस टाइम मतलब एक तरह से प्रेशर क्रिएट होगा। जब प्रेशर क्रिएट होगा तो उससे हमारे पास क्या होगा? एक मर्मर प्रोड्यूस होगा, एक अबनॉर्मल साउंड आपके पास प्रोड्यूस होगी, ठीक होगा जी। तो ये पॉइंट। अच्छा, वॉल, अगर आपसे कोई पूछे जब ब्लड पास होगा, और जब ब्लड पास होगा उस टाइम आपके पास ये वॉल ओपन होगा। जब वॉल ओपन होगा तो आपके पास उस टाइम जनाब अली प्रेशर पड़ेगा, जब इसके ऊपर साउंड मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी स्टेनोसिस है, ऑलरेडी स्टेनोसिस का मतलब है नर्विंग है, ठीक हो गया। तो ये आपने पॉइंट याद रखना। अच्छा, फिर बस आगे बात कर लेते हैं जी। मैं कहता ब्लड ज्यादा और स्पेस कम है जिसकी वजह से मर्मर प्रोड्यूस होगा। जी बिल्कुल। अच्छा जी, आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देखें, अब लिखें अबनॉर्मल डायरेक्शन मर्मर कैन प्रोड्यूस। नंबर 2 मैकेनिज्म लिखें यार। पहले लिख लें मैकेनिज्म, नंबर 2 पे लिखेंगे मैकेनिज्म। एक तो आपने लिखा है नाटमी अबनॉर्मल, फंक्शन क्या होगा? नॉर्मल। अब लिखें आप लोग अबनॉर्मल डायरेक्शन, अबनॉर्मल डायरेक्शन, अबनॉर्मल डायरेक्शन, और साथ में लिखें अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो। जब ब्लड फ्लो की जनाबेली क्या होगी? अबनॉर्मल डायरेक्शन होगी, उस टाइम पे आपके पास क्या होगा? मर्मर कैन बी प्रोड्यूस ड्यू टू, लिख लें मर्मर कैन बी प्रोड्यूस ड्यू टू जनाबेली अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो। अबनॉर्मल डायरेक्शन क्या हो सकती है? ब्लड कैन बी गो टू बैकवर्ड, ऐसे ही है ना, रिगर्जिटेशन होगी ना। तो लिख रहे हैं जनाब आप लोग यहाँ पे, हाँ जी। अच्छा, इसको करें कर दिए। अच्छा जी, तो मर्मर कैन बी प्रोड्यूस्ड ड्यू टू अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो। मतलब अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो से मुराद ये है कि भाई ब्लड कैन बी गो बैक फ्लो, ठीक है। इसका मतलब क्या हो सकता है? अब लिखें सच एस, हाँ जी, सच एस इन, हाँ जी, आपके पास कौन कौन सी कंडीशन है बताएं ना जरा प्लीज। माइट्रल रिगर्जिटेशन, हाँ जी लिख लें नंबर 1 माइट्रल एमआर, माइट्रल रिगर्जिटेशन। नंबर 2, हाँ जी बताएं ना प्लीज। टीवी आपके पास मतलब टीआर गर्जिटेशन, हाई ट्राइकस्पिड की। फिर आपके पास
हाँ जी PR पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, फिर आपके पास जनाब अली बताएं AR मतलब कि एओर्टिक रिगर्जिटेशन। अब इनके साइड बाय साइड साथ में लिखें नंबर 5 पे जनाब अली आप लोग आपके पास ASD, हाँ जी ASD इसके मर्म को देखेंगे, फिर लिखें VSD इसके मर्म को देखेंगे, फिर लिखें जनाब अली यहाँ पे माइट्रल वॉल प्रोलैप्स, हाँ जी माइट्रल वॉल जनाब अली प्रोलैप्स। माइट्रल वॉल प्रोलैप्स में ये जो माइट्रल वाला ये ऊपर की तरफ क्या करता है, बल्जिंग करता है, मतलब कि वाल आपके पास फ्लोपी हो जाता है, वाल आपके पास वीक होता है, जिसकी वजह से जब यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये ऊपर की तरफ क्या कर जाता है, हाँ जी बल्जिंग कर जाता है। ठीक होगा जी, तो ये आप लोग देखेंगे। अच्छा फिर उसके साथ साथ लिखे नंबर 8 पे PDA, कितनी PDA। तो भाई अब ये देखें ना, ये सारी की सारी वो कंडीशन है जिनमें अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो होती है कि नहीं होती, मुझे ये बताएं। यस सर। इन सब में आपके पास क्या अबनॉर्मल डायरेक्शन होती है जिसकी ब्लड फ्लो की आप इनको वन बाय वन देखेंगे। देखिए थर्ड मैकेनिज्म, अब थर्ड मैकेनिज्म कौन सा है जिसमें आपके पास अबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। लिखें मर्मर कैन प्रोड्यूस बाय मर्मर कैन प्रोड्यूस बाय जनाब अली, हाँ जी मर्मर कैन प्रोड्यूस बाय एनाटमी एंड, हाँ जी बाय एनाटमी नॉर्मल एनाटमी। ठीक हो गया, एनाटमी आपके पास क्या जी नॉर्मल है, एंड फ्लो इज अबनॉर्मल, एंड फ्लो इज एबनॉर्मल। अब ये कौन सी कंडीशन है देखेंगे जी। पहले हमने कहा था एनाटमी अबनॉर्मल, अब हमने कहा नॉर्मल एनाटमी है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन फ्लो इज आपके पास क्या है जी अबनॉर्मल है। अब वो फ्लो इज अबनॉर्मल आपके पास कौन कौन सी कंडीशंस है, मुझे थोड़ा रिकॉल करेंगे। देखिए इसमें ना सुन लें, एक आपके पास राइट साइड हार्ट है, राइट साइड हार्ट, इसको बड़ा ऑर्गेनाइज करके लिखें प्लीज। और एक का आपके पास क्या है लेफ्ट साइड हार्ट, बड़ा ऑर्गेनाइज करके इसको लिखना है आपने प्लीज। अच्छा राइट साइड हार्ट में मुझे एक बात बताएं तो ब्लड फ्लो कब नॉर्मल हो सकता है, ऐसी कौन कौन सी कंडीशन है जब राइट साइड पे आपके पास ब्लड बहुत ज्यादा जा सकते हैं बताएं। आफ्टर बर्थ प्रेशर किस साइड पे ज्यादा होता है, लेफ्ट साइड पे। अब अगर किसी बंदे को ASD है, अगर किसी को VSD है, तो लेफ्ट साइड से प्रेशर शंट किधर होगा, राइट पे होगा ना। तो लिख लें जनाब अली ASD और लिखें जनाब अली VSD। यार ये सारा बैक कंसेप्ट है कि नहीं है, इसमें बैक कंसेप्ट कमिंग फॉर हाँ जी लेक्चर्स, ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा अब मुझे ये बताएं कि यार यहाँ पे ये जो लेफ्ट साइड है, अगर मैं लेफ्ट साइड की बात करूं तो आपके पास ऐसी कौन कौन सी कंडीशंस आप जानते हैं जिनमें ओवरलोड हो सकती है लेफ्ट साइड पे। प्रेगनेंसी के अंदर होता है कि नहीं होता, बताएं ना मुझे भाई। प्रेगनेंसी अनीमिया के अंदर, हाँ जी अनीमिया में अगर जनाब अली किसी बंदे को IV फ्लूइड लगाया गया, हाँ जी IV इन्फ्यूजन वगैरह, अगर किसी को कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर है, हाँ जी वेट बेरी ड्यू टू विटामिन B डेफिशिएंसी हो सकती है ना ओवरलोड। अगर किसी बंदे को हाइपरथायराइडिज्म है, बताएं हाइपरथायराइडिज्म। अगर किसी बंदे को जनाब अली बोनी प्रॉब्लम, फॉर एग्जांपल आपके पास हाँ जी डिफ्यूज पैकेट डिजीज ऑफ द बोन, डिफ्यूज पैकेट डिजीज ऑफ बोन। तो भाई ये सारी की सारी कंडीशंस क्या आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते। इन सारी कंडीशंस में आपके पास क्या है, क्या होता है यहाँ पे ओवरलोड ऑफ वॉल्यूम किस साइड पे, हाँ जी ओवरलोड ऑफ जनाब अली वॉल्यूम, ठीक है किस साइड पे, लेफ्ट साइड पे। तो इस कंडीशन में क्या होता है ओवरलोड ऑफ वॉल्यूम, हाँ जी इन ASD एंड VSD। तो यार ये सारी की सारी कंडीशंस आपको क्लियर है। कितने मैकेनिज्म कर लिए आपने अभी तक, मेरे साथ हैं आप लोग, हाँ जी देखिए आपकी रूह भी मेरे साथ होनी चाहिए, आपके दिमाग भी मेरे साथ होनी चाहिए। इसमें देखें अभी तक हमने क्या बोला, अबनॉर्मल हार्ट साउंड है, 3 मैकेनिज्म की बात कर ली है। एक मैकेनिज्म में एनाटॉमी नॉर्मल, लेकिन एनाटॉमी आपके पास अब नॉर्मल है लेकिन फंक्शन क्या है वो आपके पास है नॉर्मल है, ठीक है। उसमें आपने सारे के सारे ऑल स्टेनोटिक
रीजन की बात कर ले, ऐसे ही है ना, बताएं मुझे यार। Yes, ऑल sir. स्टीनोटिक रीजन की बात कर ले। अच्छा, एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसके अंदर आपके पास जनरली अबनॉर्मल क्या डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो है, उसमें ऑल आपके पास रीगर्जिटेशन रीजंस है, ऐसे ही है ना, क्या है, ऑल रीगर्जिटेशन लीजेंस, जितनी भी रीगर्जिटेशन लीजेंस हैं वो सारी इसमें आती हैं। अच्छा, एक मैकेनिज्म ऐसा है जिसमें आपके पास डायनामिकली वॉल्यूम क्या हो जाता है, ओवरलोड हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग आइदर वो आप बाहर से दे लें या बॉडी के अंदर कोई डिफेक्ट की वजह से आ जाए। ये तीन मैकेनिज्म क्लियर आपके पास। अब उसके बाद एक पॉइंट जी बोले सर, ये ASD और VSD तो सर नॉर्मल एनाटॉमी नाम है सर जी। हाँ, इसमें जो है ना सेप्टम, बिल्कुल आपके मैं बात समझ सकता हूँ, बल्कि सॉरी, इसमें आप इस तरह लिखें, एक ऐसा मैकेनिज्म जिसमें एनाटॉमी एंड फ्लो इज अबनॉर्मल, सॉरी, एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें एनाटॉमी एंड फ्लो इज अबनॉर्मल, मैंने ये दोनों लिखने थे। मतलब क्या कि एनाटॉमी भी आपके पास अबनॉर्मल है, फ्लो भी क्या है, अबनॉर्मल है। मेरी बात को आपने अंडरस्टैंड कर लिया? गुड, आपने बहुत अच्छे किया है, क्योंकि लिखना ही यही था। तो ये आप लोगों को, क्योंकि यहाँ पे ASD और VSD की वजह से एनाटॉमी भी आपके पास क्या होगी, डिस्टर्ब होगी, ठीक, ये पॉइंट। अब हम क्या करते हैं जी, अब हम इनको वन बाय वन, मेरे साथ आप लोग हैं, यस वन बाय वन इनको हमने डिस्कस करना है। तो आप लोग हेडिंग दे दें, लियन ऑफ, हाँ जी, ट्राइकस्पिड वॉल। पहले हम एक एक वॉल को डिस्कस करते जाएंगे, उनके साथ केसेस कैसे आएंगे, उनको कैसे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन जब मैंने पहले करवाया था ना आपसे, जो पहले बैचेस को, मतलब लास्ट टाइम जब हमने किया था फर्स्ट एड से, तब मेरा क्राइटेरिया कुछ और था। इस दफा मेरा कुछ क्राइटेरिया होगा, ठीक है। हर दफा चीजों को कोई ना कुछ सिंप्लीफाई करना पड़ता है, तो अब इंशाल्लाह थोड़ा सा इसमें डीप जाएंगे, ठीक है। तो लिखें आप लोग जी इसमें लियन ऑफ टीवी नंबर 1 हेडिंग दे दें। और जो मैंने एमसीक्यूज के लिए कहना है ना, है तो ये टॉपिक सारा एमसीक्यू एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर मैं लिखवा दूंगा। तो लियन ऑफ या डिस्ट्रक्शन ऑफ लियन ऑफ ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट, हाँ जी, राइट साइड के लेफ्ट साइड, किस साइड पे प्रेजेंट है जी ट्राइकस्पिड वॉल, बताएं ना। ट्राइकस्पिड सर राइट साइड पे ना। अच्छा, अब लिखें ट्राइकस्पिड वॉल की सबसे पहली जो लिया आप लोग, आपके ख्याल में क्या है यार, बताएं ना। नंबर 1 ट्राइकस्पिड वॉल स्टेनोसिस हो सकती है, यस सर, कि नहीं हो सकती? मतलब एक छोटी सी साथ में डायग्राम बना लें ताकि आपको ये, दिस इज अ सिंपल 4 चैम्बर ह्यूमन हार्ट, आपको मैं साथ साथ ये समझाता भी जाऊंगा ना। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये आपके पास राइट एट्रियम है, ये आपके पास राइट वेंट्रिकल है, यहाँ पे आपके पास जनाबली ये क्या है, वॉल है, और इसका नाम क्या है, टीवी, ठीक हो गया। टीवी से आप इसको याद रखें। अच्छा, अब इसकी हम लियन की बात करने लगे। अब ये जो ट्राइकस्पिड वॉल है, इसमें अब मुझे ये बताएं, जब इसकी स्टेनोसिस हो गई है, ठीक है, ड्यू टू एनी रीजन आपके पास जनाबली इसकी क्या हुई है, स्टेनोसिस, तो मुझे ये बताएं, जब यहाँ पे ब्लड होगा, इस ब्लड के प्रेशर की वजह से, हाँ जी, इस ब्लड के प्रेशर, ये वाल ओपन होगा ना, यस सर, जब ये वाल ओपन होने की कोशिश करेगा, हाँ ये तो नैरोइंग हुआ पर है, लेकिन ब्लड के प्रेशर की वजह से जब ओपनिंग होने की कोशिश करेगा, एक साउंड प्रोड्यूस होगा ना। Yes, sir. तो आपके पास मुझे ये बताएं, ये जो साउंड आपके पास प्रोड्यूस हो रहा है, मतलब क्या, आपने पढ़े थे इसके देखें, हार्ट किसमें है, डायस्टोल में, मतलब राइट एट्रियम किसमें है, डायस्टोल। पहले ये ब्लड क्या लेता है, मतलब कि डायस्टोल में लेता है ना, डायस्टोल में लेता है। लेकिन जो 90% ब्लड है वो किसमें जाता है आपके पास, हाँ जी, 90% मतलब कि डायस्टोलिक में जाता है राइट एट्रियम की, ऐसी है। तो जो इसका माइट्रल वाल है, ओपन किसमें होगा, किस फेज में होगा, डायस्टोल के सिस्टोल में, डायस्टोल में आपके पास ऐसे ही है ना। मतलब कि यार ब्लड जो है आपके पास राइट एट्रियम से लेफ्ट में किसमें जाएगा, भाई डायस्टोल में जाएगा ना। लेकिन डायस्टोल की जब 60% चला जाएगा, उसके बाद 30% की जहां पे आएगा, एक तरह से मिड में जाके इसका जब एक प्रेशर हुआ, हाँ पीछे से जनाबली ब्लड जाने की कोशिश करेगा, लेकिन मिड में जाके यार कहीं वो आगे पता नहीं कोई मसला है, एकदम से प्रेशर लगेगा। तो यहाँ पे जो आपके पास मतलब कि आएगा मरमर का नाम क्या होगा जी, मिड डायस्टोलिक मरमर, ठीक है। मतलब क्या कि आपके पास ये है ना, ऐसे है, ये आपके पास फेज है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये आपके पास है जी डायस्टोलिक फेज है, ठीक है। अब डायस्टोलिक फेज में जनाब अली यहाँ पे एक फेज, ये 1 है, ये 2 है, ये आपके पास 3 है, ठीक है।
अब यहाँ से भी ब्लड चला गया, जा रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आके वॉल आगे मतलब ओपन नहीं हो रहा। जब वॉल ओपन नहीं हो, पीछे से प्रेशर पड़ा, लेकिन यहाँ पे आके डॉक्टर एक आवाज को सुनता है, उसको आपके आगे मिड पे है तो मिड डायसिस्टोलिक मर्मर। तो याद रखें प्रोड्यूस, लिखें प्लीज, प्रोड्यूस हियर विच मर्मर। हाँ जी, बुक ने इसको लिखा हुआ है डायसिस्टोलिक मर्मर। आप इसको डायसिस्टोलिक मर्मर या मिड डायसिस्टोलिक मर्मर कहते हैं, क्योंकि 90% ब्लड किस में जाता है आपके पास, डायसिस्टोलिक फेज में जाता है ना, क्योंकि एर्टेरियल सिस्टोल सिर्फ 10% के लिए होता है। तो ये अपने पॉइंट तो लिखिए मिड डायसिस्टोलिक मर्मर, मिड डायसिस्टोलिक मर्मर, या फिर सिंपल इसको यार डायसिस्टोलिक मर्मर भी आप लोग लिख सकते हैं। मैं बार बार ये कह रहा हूँ, ठीक हो गया जी। अब देखें ये मर्मर आप कहाँ पे सुन सकते हैं बेस्ट, इसके बारे में। अच्छा यार, इसकी लोकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, प्लीज ये लिखिएगा, ये एमसीक्यूज के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप सुन कहाँ पे सकते हैं। एंड बेस्ट हियर्ड, आप इसको सुन सकते हैं, एंड बेस्ट हियर्ड एट ट्राइकस्पिड जनाबेली एरिया के, कहाँ पे, ट्राइकस्पिड एरिया। और अस्कुल्टेशन आपका जनाबेली हार्ट आप लोग जानते हैं, वहां से आप लोगों को बड़े अच्छे से पता है, ठीक हो गया। ट्राइकस्पिड एरिया पे आप लोग इसको क्या करते हैं, सुनते हैं। नेक्स्ट लिखें, अच्छा ये तो एक लियन है, फिर इसकी सेकंड लियन कौन सी होगी बताएं जी, रिगर्जिटेशन। लिखें नंबर 2 पे लिखें TVR, ट्राइकस्पिड वॉल रिगर्जिटेशन। रिगर्जिटेशन में आपके पास क्या सिनेरियो होगा, इसकी बात कर देते हैं जी, सुन लें। अब यहाँ पे जनाबेली आपके पास जो ब्लड जो मर्मर प्रोड्यूस होगा, पहले वो लिख लें, मर्मर प्रोड्यूस मर्मर हियर। हाँ जी, जो मर्मर यहाँ पे प्रोड्यूस होगा उसका जो नाम है, नाम लिख लें, पेनसिस्टोलिक मर्मर या फिर हालोसिस्टोलिक मर्मर। कौन सा मर्मर आपके पास है, अच्छा दो ही आपके पास है डायसिस्टोलिक मर्मर। एक आपने देख लिया है, ठीक होगा, किसमें, टीवी जनाबे वाली ट्राइकस्पिड वॉल की स्टेनोसिस में, ठीक हो गया जी। अच्छा अब देखिए प्रोड्यूस मर्मर हियर जनाबे हालोसिस्टोलिक, और इसका दूसरा नाम क्या है, हालोसिस्टोलिक मर्मर, और दूसरा नाम इसका क्या है जी, इसका दूसरा नाम है पेनसिस्टोलिक मर्मर। अच्छा इसके बारे में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ मैं आपको बताने लगा। ये जब आपके पास पेशेंट आएगा ना यार, ये इंपॉर्टेंट इसके पॉइंट्स हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स साइड बाय साइड आप लोगों ने लिखने होंगे। नंबर 1, जब ये आपके पास पेशेंट होगा ना, इसकी जो हिस्ट्री होगी वो आईवी ड्रग अब्यूजर की होगी, ठीक है। हिस्ट्री जो होगी ना, हिस्ट्री ऑफ पेशेंट विल, हाँ जी, विल किस चीज की, आईवी ड्रग अब्यूजर होगा ये बंदा, आईवी ड्रग अब्यूजर, ठीक है। तो ये आप लोगों ने पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, आप लोगों को एक क्लू मिलेगा कि यार एक आईवी ड्रग अब्यूजर पेशेंट है और अब उसकी ऑन अस्कुल्टेशन पे क्या मिला है, हालोसिस्टोलिक मर्मर। हालोसिस्टोलिक मर्मर या पेनसिस्टोलिक मर्मर बेसिकली क्या है, सुन लें, ये आपके पास मतलब कि जनाब क्या है, यहां से लेकर यहां तक S1 है, S1 ऐसे ही है ना, S1 मतलब कि आपके पास जब आता है, ठीक है। अब S1 की जनाब फेज 1, फेज 2 एंड फेज 3। अब जब डॉक्टर ने यहाँ पे स्टेट को रखा और रखते रखते जनाब वो सॉन्ग सुनता गया कहाँ तक, कंप्लीट S1 तक मतलब से सुना, ठीक हो गया जी। जितनी भी सिस्टोलिक फेज है ना, ये सारा का सारा आपके पास क्या है, सिस्टोलिक फेज है। और सिस्टोलिक पूरे फेज के अंदर जनाब जब साउंड अबनॉर्मल साउंड मिला ना, इसको क्या कहते हैं, हालोसिस्टोलिक या पेनसिस्टोलिक मर्मर। और हिस्ट्री किस चीज की होगी, आईवी ड्रग अब्यूजर। ये आपने पॉइंट याद रखना है। अब लिखे जनाब हियर, ये आप लोग कहां सुन सकते हैं, बेस्ट हियर एंड, लिखे एंड बेस्ट हियर, आप इसको सुनते हैं, बेस्ट हियर एट, हाँ जी, किस एरिया पे जी, एट ट्राइकस्पिड एरिया। आप इसको ट्राइकस्पिड एरिया पे जनाब बेस्ट क्या करते हैं, सुनते हैं। लोअर लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे आप इसको क्या करते हैं, सही तरह से सुन देते हैं, ठीक हो गया जी। तो ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए। अच्छा पेशेंट हैविंग
मेरा आपसे क्वेश्चन है, ठीक है डॉक्टर साहब आपसे मेरा क्वेश्चन है, पेशेंट हैविंग पेन सिस्टोलिक मर्मर ऑन auscultation, history of patient is IV drug abuser, what will be the most likely diagnosis? Tricuspid wall regurgitation, और आपके पास इसमें कौन सा मर्मर आएगा? पेन सिस्टोलिक मर्मर, ठीक हो गया, जबरदस्त। तो ये आप लोगों ने इसी तरह जब भी आपके पास हिस्सी आएगी तो आप लोगों ने ये पॉइंट याद रखने। रिगर्जिटेशन क्या है? रिगर्जिटेशन में ये है ना कि आपके पास ब्लड राइट वेंट्रिकल में बहुत ज्यादा है, ठीक है, लेकिन जब ये कॉन्ट्रैक्ट करने लगा राइट वेंट्रिकल ने क्या करना है? कॉन्ट्रैक्ट, सिस्टोल, भाई क्या कॉन्ट्रैक्शन को क्या कहते हैं? सिस्टोल। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा ड्यू टू हाँ जी फिलिंग ऑफ द ब्लड, तो मुझे एक बात आप बताएं कि भाई अगर आपके पास यहाँ पे ये वॉल वीक है, हाँ जी ये वॉल क्या है? वीक है, तो फिर ये बैक फ्लो होगा ना, ट्राइकस्पिड से वॉल की बैक फ्लो होगा ना, इसके बैक फ्लो से एक प्रेशर पड़ेगा ना इस वॉल पे, जो उसकी वजह से आपके पास मतलब कि प्रोड्यूस होगा ना कोई साउंड। इसको आप लोग फिर क्या कहते हैं? पेन सिस्टोलिक या फिर हॉलो सिस्टोलिक मर्मर। मेरी बात समझ गया? जी सर। नेक्स्ट लिखे हाँ, लियन ऑफ पल्मोनी वॉल, हेडिंग दे लियन ऑफ पल्मोनी वॉल। यार ये दो मैंने आपको अभी तक समझाई है, इसमें कोई क्वेश्चन आपको? नो सर। ओके नेक्स्ट नंबर 2 पे लिखें, नंबर 2 पे लिखें जी पेन लियन ऑफ पल्मोनी वॉल की जो लियन है, अब कौन कौन सी हो सकती हैं वो आप लोग मेरे से बेहतर जानते हैं। हाँ जी कौन कौन सी हो सकती हैं जी बताए ना? पल्मोनी वॉल स्टेनोसिस नंबर 1 तो लिखे ना भाई, नंबर 1 पल्मोनरी वॉल स्टेनोसिस हो सकती है, ठीक हो गया। अच्छा इसको सिंपल अगर आप लोग लिखे PVS लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब एक साइड पे डायग्राम भी बना लें छोटी सी, इसको भी आप लोगों ने ताकि अंडरस्टैंड करना। दिस इज अ सिंपल फोर्चम में ह्यूमन हार्ट। अब हम बात करने लगे हैं इस वाल की, किसकी? पल्मोनरी। और ये जो वाल है आपके पास ओपन होता है किसमें? पल्मोनरी ट्रंक में, ऐसे ही है ना। ये आपके पास क्या है जी? पल्मोनरी ट्रंक, मतलब कि 2 पल्मोनरी आपके पास आर्टरीज हैं, ठीक है। अच्छा फिर यहाँ पे याद रखिएगा कि आपके पास, अच्छा मेरा आपसे फिर क्वेश्चन है, मुझे आप ये बताएं कि यहाँ पे अब हमने क्या कहा जी? हमारे पास कंडीशन क्या है? PVS। इस वाल की क्या हो चुकी है? स्टेनोसिस। जब इस वाल की स्टेनोसिस होगी, मुझे आपने बताना है डॉक्टर साहब, जब ये आपके पास क्या है? राइट वेंट्रिकल। अब जनाब राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में तो आ गया, अब ये राइट वेंट्रिकल जब फिलिंग होगी तो इसने कॉन्ट्रैक्ट करना है, इसने कॉन्ट्रैक्ट करना है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो इस वॉल की आगे नर्विंग हुई पड़ी है, तो ब्लड आगे मतलब कि काम जाएगा ना। जब काम जाएगा ये ज्यादा प्रेशर लगाएगा, जब ज्यादा प्रेशर लगाएगा तो इस प्रेशर से एक साउंड प्रोड्यूस होगा ना। अब नॉर्मल मतलब देखें हार्ट की मतलब कि ये जो आपके पास है वॉल की अब नॉर्मली मतलब कि एनाटॉमी है ना, एनाटॉमी अब नॉर्मल है, फंक्शन फिर भी थोड़ा बहुत कर रहा है, ठीक है, डिपेंड करता है ये स्टेनोसिस कितनी है। अब यहाँ पे फंक्शन फिर भी कर रहा है। अब ये आपके पास मतलब कि जब ज्यादा से ज्यादा प्रेशर लगाएगा इसके साउंड प्रोड्यूस होगा और उस साउंड को आप मरमर कहेंगे। अब मरमर कौन सा होगा उसकी बात कर, तो ये मरमर आपके पास कौन सा होगा? सिस्टोलिक होगा। और ब्लड क्या कर रहा है? बाहर निकाल रहा है, इसको क्या? इजेक्शन, सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर होगा ना। मतलब क्या? इसने कॉन्ट्रैक्ट करना है तो बाहर ब्लड को निकालना है, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट करना है ना। कॉन्ट्रैक्शन को क्या कहते हैं? सिस्टोलिक। बाहर ब्लड को बाहर निकालना है, इजेक्शन, और फिर साउंड प्रोड्यूस हो रहा है इसके दौरान, क्या कहेंगे? सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर। एनी क्वेश्चन प्लीज? यार है ना इसमें क्लियर? तो लिखिए प्रोड्यूस मरमर, प्रोड्यूस मरमर हियर। तो इस मरमर का नाम क्या है जी? हाँ जी आप लोग मुझे बता दें। सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर, सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर, ठीक हो गया। अब सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर का जो सेकंड नेम है वो आपका क्या था मुझे बताएं ना? मिड सिस्टोलिक मरमर। जबरदस्त। सेकंड नेम लिखें मिड सिस्टोलिक मरमर। मिड इसको क्यों कहेंगे? क्योंकि इनिशियली तो वो सोचेगा यार शायद मैं खुद कॉन्ट्रैक्ट काम कर रहा हूं, लेकिन मिड में जाके क्या करेगा?
ज्यादा प्रेशर लगाएगा ना लेफ्ट वेंट्रिकल कहेगा यार शायद मेरी वजह से है, ज्यादा कंट्रैक्ट करेगा तो मिड में ज्यादा आपको एकदम, इसलिए इसको क्या कहते हैं मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो ये भी आपने पॉइंट इसका याद रखना है। अब मिड सिस्टोलिक मर्मर को याद रखिएगा, बेस्ट हेयर एंड बेस्ट अस्कुलटेट, इसको आप सही तरह से सुनते हैं जनाब अली एट किस बार पे, एट किस लेवल पे जी, पल्मोनिक लेवल, एट पल्मोनिक एरिया। ये तो आप लोगों को मैंने ऑलरेडी बता चुका हूं बड़ी डिटेल में, ठीक है। अच्छा, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस लेफ्ट साइड, ऐसे ही है ना, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस नियर टू द स्टर्नम एट लेफ्ट साइड, ऐसे ही है ना। तो ये बात आप लोगों ने की है। अगर अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं जी आगे। पेशेंट हैविंग मिड सिस्टोलिक मर्मर एट पल्मोनिक एरिया, तो डायग्नोस क्या होगा आपके पास? पल्मोनिक एरिया सर, पल्मोनरी वॉल स्टेनोसिस। पल्मोनरी वॉल स्टेनोसिस। अब यहाँ पे आपने कुछ और भी पॉइंट्स याद रखने हैं। पल्मोनिक, ये जो मर्मर है ना, ये जो मर्मर है, ये मर्मर आपके पास दो जगह और भी आ सकता है, ठीक है। इसके लिखे जरा डिफरेंशियल डायग्नोस। मैं अभी इसलिए लिखवा रहा हूं कि आगे फिर मैं आप लोगों से जब पूछूंगा ना, आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है। इसके लिखे डिफरेंशियल डायग्नोस, ये आपके पास एएसडी में भी आता है, एएसडी में भी आता है। ये मर्मर आपके पास फ्लो मर्मर, एक फ्लो मतलब ब्लड फ्लो की वजह, जिसमें ब्लड फ्लो भी आपके पास एबनॉर्मल है, जिसमें एनाटॉमी भी एबनॉर्मल है, तो उसमें आपने क्या लिखा था, एक और वीएसडी, तो ये वीएसडी में भी आता है, ठीक हो गया। ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। सिस्टोलिक इजेक्शन मर्मर या मिड सिस्टोलिक मर्मर कैन बी इन किस में, पल्मोनरी स्टेनोसिस में, इन एएसडी, इन वीएसडी। और ये दोनों आपने अभी कहा था ना, जिसमें एनाटॉमी भी एबनॉर्मल है, जिसमें फ्लो भी एबनॉर्मल है, तो उसमें ये दोनों थे ना। यस सर। उसमें ये दोनों, और जिसमें अबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो थी, उसमें भी ये दोनों थे ना। तो ये भी आपने पॉइंट है, इसकी याद रखना है। नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं जी, ये अबनॉर्मल मतलब कि एनाटॉमी अबनॉर्मल ब्लड फ्लो में भी आप इंशाल्लाह लिखेंगे। अब लिखें पल्मोनरी वॉल रिगर्जिटेशन, नंबर 2 पे लिखें पल्मोनरी वॉल रिगर्जिटेशन। यार ये आपको पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं? अच्छा, मैं कोशिश करूंगा कि एक एक आपको मर्मर यहाँ से क्लियर हो, क्योंकि ये आपने बहुत सारी जगहों पे मतलब के पढ़े। तो नंबर 2 पे लिखें, नंबर 2 लिखें जी पल्मोनरी वॉल रीगर्जिटेशन, पल्मोनरी वॉल रीगर्जिटेशन। अब पल्मोनरी वॉल रीगर्जिटेशन में हमारे पास क्या है, तो प्रोड्यूस मर्मर नोन एज, लिखें प्रोड्यूस मर्मर नोन एज। अच्छा यार मुझे एक बात बताएं, जब ये वॉल वीक होगा, हाँ जी, तो आपके पास यहाँ पे अगर पल्मोनरी ट्रंक में जनाबली ब्लड, राइट वेंट्रिकल ने ब्लड को क्या किया, इजेक्ट किया, ठीक है, ब्लड को क्या किया, इजेक्ट किया। फिर यहाँ पे अगर प्रेशर आपके पास कितना है, मोर देन 25 mm, ऐसे ही है ना, मतलब जब प्रेशर यहाँ पे मोर देन 25 तो आपके पास पल्मोनरी हाइपरटेंशन हम कहते हैं। जब इसमें प्रेशर बहुत ज्यादा होगा तो ब्लड कुछ आगे तो ब्लड जाएगा, लेकिन इसका बैक फ्लो भी तो होगा ना। हाँ जी, जब इसका बैक फ्लो, और ये आपके पास वॉल अगर वीक है ड्यू टू एनी रीजन, तो फिर बैक फ्लो होगा ना। ब्लड फ्लो में अबनॉर्मली आपके पास ब्लड डायरेक्शन होगी ना, तो बैक फ्लो को आपके लोग क्या कहते हैं, रीगर्जिटेशन। अब जब बैक फ्लो होगा, इस वॉल के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, जब इसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा एक साउंड प्रोड्यूस होगा ना। अब इसको आप लोग लिख लें, तो इसका जो मर्मर आएगा। और मुझे एक बात बताएं, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है यार, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, जब राइट वेंट्रिकल ब्लड को इजेक्ट करेगा इसमें, फिर इजेक्ट करने के ब्लड राइट वेंट्रिकल किसमें जाएगा, डायसिस्टोल में। तो अभी डायसिस्टोल में जा रहा होगा ना। यस सर। अर्ली डायसिस्टोल में भी वो डायसिस्टोल में जाने लगा है, तो यहाँ का प्रेशर किसके ऊपर पड़ा, वॉल के ऊपर, तो क्या होगा, अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर। बात को अंडरस्टैंड कर रही है ना आपने? तो देखिए फेज के हिसाब से किस फेज में कौन सा साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, फेज की बात करें, सिचुएशन को देखें कि यार ओपन कब वॉल हुआ, वॉल के ऊपर प्रेशर कब पड़ा है, किस फेज में पड़ा है, ये चीजें अपने आप से ऑर्गेनाइज करें, ठीक है ना। तो लिखें अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर, अर्ली
डायसिस्टोलिक मर्मर, और इसको सिंपल कभी कभार अर्ली ना भी ना लिखें, अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर भी आ सकता है, ठीक है ना, अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर, ठीक है। तो ये आपने पॉइंट याद रखना, ठीक है। अच्छा जी, तो अर्ली डायसिस्टोलिक मर्मर, उसके बाद लिखें जनाब यारी माइट्रल वाल की लीजन्स, उसके बाद हेडिंग दे दें माइट्रल वाल लीजन्स, ये आपको क्लियर होगी, लीजन ऑफ पल्मोनी वाल, लीजन ऑफ पल्मोनी वाल क्लियर है, कोई क्वेश्चन तो नहीं है इसमें। लिखें आप लोग हेडिंग दें, हाँ जी। और ये आपको बेस्ट कहाँ पे मिलेगा, सुनने को कहाँ पे मिलेगा, पल्मोनिक एरिया में, कहाँ, पल्मोनिक एरिया में। तो लिखें लीजन ऑफ माइट्रल वाल, हेडिंग दें लीजन ऑफ माइट्रल वाल। लीजन ऑफ माइट्रल वाल, माइट्रल वाल की आपके पास कौन कौन सी लीजन्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखे जी, हाँ जी, क्या कौन कौन सी हो सकती हैं जी, बताएं ना मुझे। माइट्रल स्टेनोसिस नंबर वन पे लिखे जी माइट्रल स्टेनोसिस आपके पास हो सकती है, और इसकी एक डायग्राम बना लें यहाँ पे, दिस इज अ सिंपल फॉर्चून ह्यूमन हार्ट, ठीक हो गया जी। और या अब पहले हमने कौन सी साइड डिस्कस की है, राइट साइड, अब हम किस साइड पे आ रहे हैं जी, लेफ्ट साइड पे, क्योंकि माइट्रल वाल किस साइड पे है, लेफ्ट साइड पे ही है ना, तो ये आपके पास क्या है जी, माइट्रल वाल, सपोज कर ले, ठीक है। अच्छा, अब माइट्रल स्टेनोसिस है, और माइट्रल स्टेनोसिस आपके पास प्रोड्यूस यहाँ पे, देखें मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा, मुझे आप लोगों ने बताना भाई, मेरा आपसे क्वेश्चन है, डॉक्टर साहब इधर देखें यार प्लीज, यहां पे लेफ्ट एट्रियम है, ठीक है, यहां पे क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल। अब जब इसकी फिलिंग हो जाएगी तो मुझे ये बताएं, लेफ्ट एट्रियम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आपके पास जाता है किसमें, डायसिस्टोल में जाता है ना, 90% ब्लड किसमें जाता है, डायसिस्टोल में जाता है, क्योंकि वहां प्रेशर की वजह से विदाउट एनी मतलब किस कॉन्ट्रैक्शन आपके पास किसमें जाता है, इसमें। अब जब जनाब वाले आपके पास ब्लड जाएगा इस लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में, तो यहाँ पे अगर इस वाल की क्या आगे स्टेनोसिस है, इस वाल के आगे क्या हुई पड़ी है, नर्विंग, तो नर्विंग जब हुई पड़ी है, डॉक्टर अहमद इस ब्लड के प्रेशर की वजह से, जो 60% और 30% ये ब्लड है उसके प्रेशर की वजह से यहाँ पे कुछ साउंड प्रोड्यूस होगा ना, हाँ जी होगा ना, तो इसको इस साउंड, ये नॉर्मल साउंड होगा, और इस अब ये किस फेज में साउंड प्रोड्यूस हुआ है, सिस्टोलिक डायसिस्टोलिक, डायसिस्टोलिक, तो इसको कौन सा मर्मर कहेंगे, डायसिस्टोलिक मर्मर कहेंगे ना। बात समझ आई कि नहीं आई, या जिस फेज पे जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, सीधी सी बात है, उस पे लगा दें, ठीक है। तो लिखें, अच्छा, तो ये इनिशियली आपके पास ज्यादा साउंड प्रोड्यूस होगा कि मिड में जाती या एंड पे, मिड में, क्योंकि ये ज्यादा कोशिश करेगा यार कि ब्लड पता नहीं क्यों नहीं जा रहा, पीछे से फिर प्रेशर लगेगा, तो एक तरह से आपको कभी कभार सिंपल डायसिस्टोलिक भी लिखा आता है, तो आपने परेशान नहीं होना, ठीक है। तो लिख लें मिड या फिर मिड डाया जी, जी इसका माइट्रल वाल स्टेनोसिस भी है, मिड डायसिस्टोलिक मर्मर, या फिर सिंपल इसको डायसिस्टोलिक मर्मर, मैं इसलिए लिखवा रहा हूं कि आप लोग बाद में कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अच्छा, एंड बेस्ट अस्कुल्टेट एट माइट्रल एरिया, ऐसे ही है ना, एंड बेस्ट अस्कुल्टेट एट माइट्रल एरिया, किस एरिया पे, माइट्रल एरिया पे जनाब ये बेस्ट अस्कुल्टेट है। अच्छा, इसके साथ लिखे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, भाई कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने इसके साथ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, बाद में मैंने केसेस में ये पूछने हैं प्लीज। अच्छा, तो लिखे नंबर 1 इंपॉर्टेंट पॉइंट, हिस्ट्री होगी इसके साथ आपके पास क्रोनिक रूमेटिक फीवर की, माइट्रल वाल की जितनी भी आपके पास डिजीज है ना, रूमेटिक फीवर के होने के बाद, समझ रहे हैं ना एक तरह से, तो ये आपके पास ज्यादातर आती है। तो लिखे क्रोनिक हिस्ट्री होगी, हिस्ट्री ऑफ क्रोनिक रूमेटिक जनाब यानी फीवर, ठीक। एक बात, नंबर टू पे लिखे यहाँ पे, इसमें जनाब यानी ओपनिंग स्नैप होगी, क्या होगी, ओपनिंग स्नैप। अच्छा यार मुझे ये बताएं,
स्नैप किसको कहा था? स्नैप इज अ अबनॉर्मल साउंड। मेरा आपसे क्वेश्चन है डॉक्टर उसामा, डॉक्टर अदनान, डॉक्टर सुहेब जी बताएं ना, स्नैप किसको कहा था आपने? स्नैप इज अ अबनॉर्मल हार्ट साउंड ड्यूरिंग ओपनिंग ऑफ अबनॉर्मल वॉल एंड ड्यूरिंग इन डायसिस्टोल। बात की थी ना। क्लिक किसको कहा था? अबनॉर्मल हार्ट साउंड ऑफ ओपनिंग अबनॉर्मल वॉल ड्यूरिंग सिस्टोल। भाई आप लोगों को रिपीटेशन करनी होगी, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है। तो ये अब स्नैप, अब इसमें वॉल क्या हो रहा है? ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा? किस में हो रहा है? डायसिस्टोल में फेज में हो रहा है ना, तो इसलिए यहाँ पे क्या है? स्नैप। जब भी स्नैप आ जाए तो आप लोगों ने क्या कहना है? ये माइट्रल स्टेनोसिस। इसके साथ तो आप लोगों को पता होना चाहिए यार, इंपॉर्टेंट है कि नहीं है? बैकग्राउंड नॉलेज आपको काम आ रहा है। अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट देखें। अच्छा इसमें एक लिखा हुआ है, वो एक और भी बात करता है कि भाई एक तो ओपनिंग स्नैप है, ठीक है, एक तो मिड डायसिस्टोलिक मर्मर या डायसिस्टोलिक मर्मर है, फिर इसके साथ एक और चीज लिखें, डिलेड रोम्बिक रम्बलिंग लिखें, डिलेड रम्बलिंग, डिलेड लिखें जी, डिलेड रम्बलिंग, रम्बलिंग, डिलेड रम्बलिंग मिड टू लेट डायसिस्टोलिक मर्मर, मिड टू लेट, ये लेट भी हो सकता है लेकिन आएगा किसमें? डायसिस्टोल में, डायसिस्टोलिक मर्मर। वेरी इजी, वेरी कंसेप्चुअल, ठीक है। तो डिलेड होगा, डिलेड रम्बलिंग मिड। कभी कभार आपको ये भी दे सकते हैं, याद रखिएगा बुक में ये मेंशन है, डिलेड रम्बलिंग मिड टू लेट डायसिस्टोलिक मर्मर हो सकता है। मतलब क्या कि ये मिड में भी आ सकता है, ये थोड़ा सा लेट में भी आ सकता है, ठीक हो गया जी। आपके पास किसमें आएगा? आएगा डायसिस्टोल में। ये पॉइंट आपने याद रखना है। और बेस्ट ऑस्कल्टेटर एट, हाँ जी, माइट्रल एरिया। नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं। इसके आपके पॉइंट मिस हो रहा हो तो बताएं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? ओपनिंग स्नैप है, रोमैटिक फीवर की हिस्ट्री होगी। अगर मैं कहता हूँ पेशेंट हैविंग, हाँ जी, मुझे एक बात आप बताएं, डॉक्टर अहमद आपसे मेरा क्वेश्चन है, पेशेंट आपके पास है, उसकी जनाबेली हिस्ट्री है रोमैटिक फीवर की, काफ़ी टाइम पहले से है, ठीक है। अब जब आपने अस्कुलटेट किया उसका माइट्रल एरिया, हार्ट के कुछ साइन एंड सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है, तो जनाब जब आपने उसको अस्कुलटेट किया तो आपको साउंड मिला, हाँ जी, मिड टू लेट डायसिस्टोलिक मर्मर मिला। तो व्हाट विल बी द डायग्नोस? आपके पास डायग्नोस क्या है? बताएं जल्दी। एक जल्दी से क्लिक करें ना, इसको फौरी क्लिक करें। सर हमारे साथ मिड डायसिस्टोलिक डायग्नोस क्या होगा हमारे पास? माइट्रल स्टेनोसिस। भाई डायग्नोस क्या है? माइट्रल स्टेनोसिस है, सीधी सी बात है। स्टोरी आपके सामने इसी तरह क्वेश्चंस आने हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को पॉइंट पता होने चाहिए। नेक्स्ट लिखे जी सेकंड आपके पास जो इसकी लीजन है, नंबर 2 पे लिखे जी लीजन। नंबर 2 पे जो लीजन है वो क्या हो सकती है? माइट्रल रीगर्जिटेशन। क्या हो सकती है? माइट्रल रीगर्जिटेशन, माइट्रल रीगर्जिटेशन। अब माइट्रल रीगर्जिटेशन में क्या सिनेरियो है, इसको आप लोग आगे देखते हैं।